कबूतर और कालू कौवा दोनों बच्चों को उस घर में रखकर वहाँ से भाग जाते हैं। कुकू, मम्मा इतना ज्यादा समय तो हमसे कभी नाराज नहीं हुई। वो अंकल बता तो रहे थे कि अगर हम कुछ दिन उनसे दूर रहेंगे तो मम्मा मान जाएंगी। अभी वो ऐसे बात ही कर रहे थे कि लाडो चिड़िया, जिसका वो घर था, अपने एक बच्चे के साथ वहाँ आ जाती है। कौन हो तुम बच्चों, और मेरे घर में क्या कर रहे हो? आंटी, हम रानो चिड़िया के बच्चे हैं। हमारी मम्मा कल शाम से हमसे नाराज हो गई है। मम्मा हमसे कोई बात नहीं कर रही। अंकल कबूतर और कौवा हमें यहाँ छोड़ गए हैं। वो बता कर गए हैं कि अगर हम कुछ दिन घर से बाहर रहेंगे तो मम्मा हमसे मान जाएंगी। ये सब सुनकर लाडो चिड़िया सब जान